हे गाइस व्हाट इज अप, क्या हाल चाल है आप लोगों के। और दोस्तों बोट ने अपनी यहाँ पर एक और नई स्मार्ट वॉच लॉन्च करी है जिसका नाम है बोट वॉच जेनिट। ये वॉच मैंने इसको अमेज़ोन से परचेज़ किया था 2000 रुपये में। और इस प्राइस पॉइंट में बहुत सारी वैसे स्मार्ट वॉचेज़ आजकल आ चुकी हैं क्योंकि बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड रहते हैं भाई 2000 से नीचे की जो स्मार्ट वॉचेज़ में। तो बोट ने अपनी यहाँ पर ये जो वॉच है इसी प्राइस में यहाँ पर लॉन्च करी है। तो आज की वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, फीचर्स टेस्ट करेंगे और मैं ये बताऊंगा कि ये वॉच आपको 2000 रुपये में लेनी चाहिए या फिर नहीं। तो बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग से। तो ये रहा वॉच का बॉक्स और जैसा आप देख सकते हो भाई जो वॉच है वो आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर देखने को मिलेगी। इस पर लिखा है भाई अबव द ऑर्डिनरी और ये कुछ इसके फीचर्स वगैरह लिखे हुए हैं। तो वॉच में आपको 1.3 इंचेस का IPS यहाँ पर LCD डिस्प्ले देखने को मिलता है। उसके अलावा यहाँ पर कस्टमाइजेबल वॉच फेसेस हैं, ऑब्वियसली बहुत सारी वॉचेस में यही रहता है। और उसके बाद यहाँ पर स्लीप ट्रैकिंग, SPO2 और हार्ट रेट सेंसर, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। बॉक्स के पीछे की तरफ इसके कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह लिखे हैं, जैसे यहाँ पर कॉल अलर्ट नोटिफिकेशन है, IP67 स्वेट एंड यहाँ पर ये स्प्लैश प्रूफ है, मेंस्ट्रुअल साइकिल ट्रैकिंग है यहाँ पर फीमेल्स के लिए। उसके अलावा यहाँ पर ये iOS एंड एंड्रॉइड दोनों के साथ कंपेटेबल है। स्पोर्ट्स मोड आपको देखने को मिलेंगे, म्यूजिक कंट्रोल वगैरह कर सकते हो। इसमें आपको इनबिल्ट गेम भी देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर वेदर फोरकास्ट है। तो ये सारे इस वॉच के फीचर्स हैं। जल्दी से ये जो बॉक्स है इसे ओपन कर लेते हैं और देखते हैं हमारी वॉच। तो बॉक्स ओपन करते ही यहाँ पर जो वॉच है जैसा आप देखते हो वो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलती है। और मैं इसको इसके बॉक्स से बाहर निकाल लेता हूँ, इसको थोड़ी देर में देखेंगे। और उसके अलावा यहाँ पर बाकी जो बॉक्स के कंटेंट है उसे चेक कर लेते हैं। तो बॉक्स में आपको यहाँ पर कुछ इसकी डॉक्यूमेंटेशन है, जैसे 1 ईयर की वारंटी है, यहाँ पर ये कैटलॉग रहता है बोट का हर बार की तरह, और साथ में यहाँ पर यूजर मैनुअल है। उसके अलावा यहाँ पर एक चार्जिंग केबल है और ये जो चार्जिंग केबल है ये पोगो कनेक्टर वाली चार्जिंग केबल है जिसकी वजह से आप ये जो वॉच है इसे चार्ज कर पाओगे। उसके अलावा बॉक्स में यहाँ पर एक आई एम बोट हेड का स्टिकर है, लगाना चाहो लगा सकते हो। लेकिन एक चीज अलग चीज़ है यहाँ पर मुझे देखने को मिली है कि इस बॉक्स में आपको एक स्क्रीन गार्ड भी देखने को मिलता है वॉच का। फोन्स में हमने देखा था लेकिन अब वॉच में यहाँ पर स्क्रीन गार्ड दिया है, लेकिन अच्छी बात है। तो ये तो थे बॉक्स के कंटेंट, लेकिन अब आते हैं हमारी वॉच की तरफ। तो वॉच है जैसा आप देख सकते हो वो कुछ इस तरह से मिलेगी। मैंने यहाँ पर ये ग्रे कलर मंगाई थी, लेकिन इसके अलावा आई थिंक ये ब्लैक और ब्लू मेरे ख्याल से इस तरह के कुछ कलर्स में अवेलेबल है। लेकिन ये जो कलर है ग्रे कलर, इसके साथ जो इसका जो फ्रेम है वो यहाँ पर ये मेटालिक टाइप का है। ब्लैक कलर वाली वॉच में आपको ब्लैक कलर या फिर मैट ब्लैक कलर का जो फ्रेम देखने को मिलता है, लेकिन इसके ऊपर एक स्टिकर है तो पहले उसी को हटा लेते हैं। और ये वॉच है जैसा आप देख सकते हो वो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगी। दिखने में काफ़ी सही है, राउंड डायल है और 1.3 इंचेस का, जैसा हमने इसके बॉक्स में पढ़ा था 1.3 इंचेस का इसका डिस्प्ले है। इसको ऑन करेंगे देखेंगे। लेकिन यहाँ पर इसकी अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो जैसे आप देख सकते हो क्रोम टाइप की फिनिशिंग है, लेकिन ये जो बिल्ड है ये प्लास्टिक की बिल्ड है और पीछे की तरफ भी यहाँ पर ये प्लास्टिक बिल्ड है। तो प्लास्टिक बिल्ड होने की वजह से यहाँ पर ये काफ़ी लाइट वेट है, आई थिंक 45 ग्राम के करीब इसका वेट है। तो अगर आप इसको रात में पहनकर सोओगे तो मेरे को लगता नहीं कोई यहाँ पर प्रॉब्लम होगी। और इस वॉच की अगर मैं ओवरव्यू की बात करूँ तो जैसा आप देख सकते हो राउंड डायल है, 1.3 इंचेस का, हम इसको देखेंगे जब ऑन करेंगे। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर अगर आप साइड में देखोगे तो आपको यहाँ पर 2 बटन देखने को मिलते हैं, ऊपर और नीचे की तरफ। लेकिन इन दोनों बटन का जो फंक्शन है वो सिमिलर है, आप इससे बैक ऑन ऑफ कर सकते हो। और उसके बाद पीछे की तरफ इसके जो सेंसर्स वगैरह हैं, तो यहाँ पर SPO2 हार्ट रेट सेंसर और नीचे यहाँ पर चार्जिंग पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर ये भी प्लास्टिक बिल्ड है। और अगर मैं यहाँ पर इसके स्ट्रैप्स की बात करूँ तो स्ट्रैप्स की क्वालिटी मैं बोलूँगा कि भाई काफ़ी सॉफ्ट है, काफ़ी अच्छे खासे यहाँ पर ये स्ट्रैप्स की क्वालिटी है। और ग्रे कलर में कुछ इस तरह से देखने को मिलता है, यहाँ पर ऊपर बोट की ब्रांडिंग है। तो ओवरऑल दिखने में ये वॉच भाई काफ़ी अच्छी खासी है, मेरे को काफ़ी सही लगी। लेकिन जो बिल्ड क्वालिटी है जैसे मैंने ऑलरेडी मेंशन किया कि प्लास्टिक है, लेकिन उसकी वजह से काफ़ी लाइट वेट है। और सर्कुलर डायल जिन लोगों को पसंद है तो ये डिज़ाइन उनको मेरे को लगता है पसंद आ सकता है। मैं पर्सनली स्क्वायर डायल ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। तो आप कौन सा जो डिज़ाइन प्रेफर करते हो, सर्कुलर या फिर स्क्वायर, मुझे कमेंट करके बताओ। लेकिन अब इस वॉच को ऑन कर लेते हैं, अपने फोन के साथ मैं पेयर कर लेता हूँ और देखते हैं इसके फीचर्स। तो जल्दी से ये जो वॉच है इसे ऑन कर लेते हैं। और ऑन करने के लिए आपको ये वाला जो बटन है इसका उसे प्रेस करके रखना है। वैसे ये दोनों बटन एक ही काम करते हैं और किसी भी बटन को आप प्रेस करोगे तो यहाँ पर ये ऑन हो जाती है। और सबसे पहले देख सकते हो यहाँ पर बोट की ब्रांडिंग है और हमारी वॉच है यहाँ पर ऑन हो गई है। और जैसे इसका बॉक्स पे भी लिखा है कि ये जो स्क्रीन है 1.3 इंचेस की TFT टच स्क्रीन डिस्प्ले है, तो जितने भी फंक्शंस वगैरह रहेंगे वो आप यहाँ पर टच के थ्रू एक्सेस कर सकते हो। और अगर यहाँ पर स्क्रीन की क्वालिटी की बात करें तो मैं बोलूँगा कि वो यहाँ पर ठीक ठाक है। लेकिन इस वॉच को यूज़ करने से पहले मैं यहाँ पर इसके जो ऐप है उससे इस वॉच को कनेक्ट कर लेता हूँ। और इस वॉच को अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करने के लिए आपको एक यहाँ पर ऐप इंस्टॉल करना है, बोट हब। वैसे इसके मैनुअल पे यहाँ पर बोट वेरिएबल लिखा था, लेकिन यहाँ पर बोट हब आपको ऐप इंस्टॉल करना है और मैंने ऑलरेडी इसे इंस्टॉल कर लिया है। और इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद सबसे पहले आपको अपनी वॉच है इस ऐप के साथ पेयर कर लेनी है। जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर स्टार्ट पेयरिंग का ऑप्शन आ रहा था, तो यहाँ पर बोट जेनेट ये वॉच आ रही है, तो इस पर पेयर के बटन पे आपको टैप करना है और ये जो वॉच है ये आपके फ़ोन के साथ पेयर हो जाएगी। तो ऐप की फंक्शनलिटीज हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले आते हैं अभी वॉच की तरफ और देखते हैं इसके फीचर्स। तो सबसे पहले यहाँ पर जो स्क्रीन है, होम स्क्रीन, वो कुछ इस तरह से दिखती है। यहाँ पर टाइम डेट वगैरह आप देख सकते हो। लेकिन अगर आपको ये जो वॉच फेस है इसे चेंज करना है तो आपकी अपनी जो स्क्रीन है उसको होल्ड करके रखना है। और यहाँ पर कुछ डिफॉल्ट वॉच फेसेस है
वो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ पर ये सेट कर लेता हूँ तो कुछ इस तरह से यहाँ पर ये दिखते हैं। और अगर आपको और वॉच फेसेस इंस्टॉल करने होंगे तो इसके ऐप के थ्रू आप इंस्टॉल कर सकते हो। और अगर मैं इसके फंक्शंस की बात करूँ तो यहाँ पर ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पर आपके जो क्विक फंक्शन टॉगल बटन रहते हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर थिएटर मोड है, जिससे आपका जो ब्राइटनेस कम हो जाएगी, म्यूट वगैरह कर देगा, तो थोड़ी बहुत बैटरी वगैरह बच जाएगी। उसके अलावा यहाँ पर जो ब्राइटनेस का ऑप्शन है तो यहाँ पर आपको 5 लेवल ऑफ ब्राइटनेस यहाँ पर दी हुई है और मैं बोलूँगा कि यहाँ पर ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर जो वाइब्रेशन ऑन ऑफ का फीचर है तो वो यहाँ से आप इनेबल डिसेबल कर सकते हो। यहाँ पर वेदर का ऑप्शन है तो वेदर आप देख पाओगे और नेक्स्ट आई थिंक 7 डेज़ का फोरकास्ट है यहाँ पर आप देख पाओगे। बैक जाने के लिए आपको कोई भी बटन प्रेस करना है, जैसे मैंने बताया ये दोनों बटन एक ही फंक्शन काम करते हैं, बैक भी आप इसी से जा सकते हो। उसके बाद यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन है तो सेटिंग में यहाँ पर स्टॉप वॉच, अलार्म, टाइमर, ब्राइटनेस, बज ऑन, बेसिकली वो वाइब्रेशन वाला जो फीचर है, थिएटर मोड, रीसेट, पावर ऑफ और अबाउट का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है। वापस से बैक जाते हैं और उसके बाद अपना डेट, टाइम, कनेक्शन और बैटरी स्टेटस है आप यहाँ पर देख पाओगे। वापस से होम पेज पे आएंगे। उसके बाद नीचे से ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो आपका नोटिफिकेशन पैनल है, तो अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है। उसके बाद होम स्क्रीन से अगर आप राइट से लेफ्ट की तरफ स्वाइप करोगे तो आपके जो शॉर्टकट कार्ड्स रहते हैं, सबसे पहले यहाँ पर स्टेप काउंट्स हैं तो यहाँ पर आप देख पाओगे। और उसके बाद अगर और स्वाइप करोगे तो आपका जो स्लीप मॉनिटरिंग के फीचर्स हैं आप यहाँ पर देख पाओगे। और स्वाइप करेंगे तो आपका जो हार्ट रेट मॉनिटरिंग है वो आप यहाँ पर देख पाओगे। और अभी मैंने यहाँ पर नोटिस किया है कि बिना पहने यहाँ पर ये जो हार्ट रेट है उसे मेजर कर रहा है। तो ऑब्वियसली काफ़ी बजट में स्मार्ट वॉचेज रहती हैं, इनके जो सेंसर्स रहते हैं ऑब्वियसली इतने ज़्यादा एक्यूरेट नहीं रहेंगे, लेकिन इसको टेस्ट करने से पहले हमने यहाँ पर देख लिया कि ये जो हार्ट रेट मॉनिटरिंग है यहाँ पर आई थिंक इतना अच्छे से यहाँ पर काम नहीं कर रही है। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर अगर आप स्वाइप करते हो तो एक्सरसाइज मोड्स हैं, आपके स्पोर्ट्स मोड रहेंगे, तो आप इस पर टैप करोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो वॉकिंग, रनिंग, साइकिलिंग, स्किपिंग, बैडमिंटन, बास्केटबॉल, फुटबॉल, आई थिंक ये 7-8 के करीब आपको जो आपके स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं। किसी को भी टैप करते हो तो यहाँ पर ये स्पोर्ट्स मोड चालू हो जाएगा और आप अपनी एक्टिविटी वगैरह चालू कर सकते हो। स्टेप काउंट्स, कैलोरी बर्न, किलोमीटर आपने कितना कवर किया, बीट पर मिनट्स हैं, और अभी भी देख सकते हो यहाँ पर जो बीट पर मिनट्स हैं थोड़े बहुत यहाँ पर चेंज हो रहे हैं। और अगर आपको ये स्पोर्ट्स मोड ऑफ करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। और स्वाइप करेंगे तो SPO2 का फीचर है और SPO2 यहाँ पर बिना पहने ही आई थिंक अभी ये मेजर कर रहा है नहीं कर रहा है उसको भी चेक कर लेते हैं। और ये आपके ब्लड में ऑक्सीजन बेसिकली मेजर करता है और बिना पहने यहाँ पर ये भी मेजर कर ही रहा है। तो आई थिंक यहाँ पर जो सेंसर्स हैं वो इतने ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है। तो अगर आप इसको SPO2 के लिए ले रहे हो, हार्ट रेट के मेजर करने के लिए ले रहे हो, तो वो इतना ज़्यादा आपको एक्यूरेट नहीं मिलेंगे। उसके अलावा और स्वाइप करते हो तो यहाँ पर वेदर का ऑप्शन है, तो करंट वेदर और फोरकास्ट वेदर अब जैसे मैंने हमने ऑलरेडी देख चुके हैं। शटर का ऑप्शन है, तो अपने फ़ोन का जो शटर है वो आप यहाँ से कंट्रोल कर पाओगे, फोटोज़ वगैरह क्लिक कर सकते हो। और स्वाइप करेंगे तो प्लेयर का ऑप्शन है, तो यहाँ पर नेक्स्ट पेज जा सकते हो, प्ले पॉज कर सकते हो। और ये सारे इसके जो शॉर्टकट कार्ड्स हैं। उसके अलावा अगर होम स्क्रीन से मैं यहाँ पर लेफ्ट से राइट की तरफ स्वाइप करता हूँ तो जितने भी फीचर्स रहेंगे वो यहाँ पर इस वॉच के वो आप देख पाओगे। तो सबसे पहले ऑब्वियसली हम देख चुके हैं यहाँ पर स्टेप काउंट, स्लीप मॉनिटरिंग, हार्ट रेट, ट्रेनिंग, जिसके स्पोर्ट्स मोड आप यहाँ पर देख सकते हो, SPO2 का फीचर है, वेदर, शटर, प्लेयर, सेटिंग का ऑप्शन भी ऑलरेडी हम देख चुके हैं। लेकिन इसके अलावा जो लास्ट ऑप्शन यहाँ पर इस जगह पर आपको देखने को मिलेगा वो है यहाँ पर यंग बर्ड। ये एक इन बिल्ट गेम है और ये जो गेम है ऑलमोस्ट वैसी है जैसे फ्लैपी बर्ड थी, वैसी कुछ गेम है। तो आप इससे टैप टैप करके खेल सकते हो। तो जैसे मैंने प्ले के बटन पर टैप कर देता हूँ। और इससे पहले मैंने एक वॉच और टेस्ट करी जिसमें आपको गेम दी हुई थी इन बिल्ट, लेकिन ये जो गेम है जैसा आप देख सकते हो इसकी जो रेजोल्यूशन है या फिर ग्राफिक्स है वॉच के हिसाब से काफ़ी इंप्रेसिव है। तो ये चीज़ काफ़ी सही है। लेकिन ओवरऑल इसके जो फीचर्स हैं जैसा आपने देखा कुछ इस तरह से हैं। और एक चीज़ बोलूँगा कि यहाँ पर जो टच रिस्पॉन्स है वैसे तो काफ़ी सही है, लेकिन हल्का फुल्का कभी कभी यहाँ पर जो मिस टच वगैरह होते हैं। तो ओवरऑल जो फीचर्स हैं जैसा आपने देखा इस वॉच के, मैं बोलूँगा कि भाई ठीक ठाक है। जो प्राइस पॉइंट के हिसाब से आपको जो फीचर्स मिल रहे हैं वो काफ़ी सही है। तो अब इस वॉच को एक बार मैं पहन लेता हूँ। इसका जो SPO2 हार्ट रेट सेंसर और नोटिफिकेशंस हैं वो उनको हम चेक कर लेते हैं, वो आपको कैसी देखने को मिलेगी। और पहनने के बाद ये जो वॉच है जैसा आप देखते हो वो कुछ इस तरह से रहती है। और जैसे मैं बताया था यहाँ पर मैंने ये ग्रे कलर की वॉच ली है। तो अगर आपको ये कलर पसंद है तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। इसके अलावा ब्लैक कलर में भी अवेलेबल है और उसका जो फ्रेम रहता है वो ब्लैक कलर का रहता है। यहाँ पर ये क्रोम टाइप की फिनिशिंग है, लेकिन दिखने में वैसे इन हैंड जो वॉच है ये काफ़ी अच्छी लग रही है। और यहाँ पर अगर मैं इसके कंफर्ट लेवल की बात करूँ तो जो इसके स्ट्रैप है बहुत ही सॉफ्ट है और काफ़ी लाइट वेट है वॉच। तो आप इसको इजीली रात में पहनकर इसको सो सकते हो, काफ़ी कंफर्टेबल ये स्मार्ट वॉच है। लेकिन अब इसका जो SPO2 और हार्ट रेट सेंसर है उसको चेक कर लेते हैं। ऑब्वियसली हमें पता है वो इतना ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर इस पर पहन कर टैप कर देता हूँ। इसके जो हार्ट रेट है उसको यहाँ पर मेजर कर लेते हैं। और जैसा आप देख सकते हो अभी यहाँ पर ये 90-88 बीट्स पर मिनट दिखा रहा है। आई डोंट नो अब ये कितना एक्यूरेट है, लेकिन उसके अलावा SPO2 का फीचर है उसे भी यहाँ पर चेक कर लेते हैं। और हर बार की तरह मैं बोलूँगा कि जो SPO2 वाले फीचर्स रहते हैं वो कोई मेडिकल इक्विपमेंट नहीं है, तो आप सिर्फ इसको आइडिया लेने के लिए यूज़ कर सकते हो। लेकिन इसने दोनों बार बिना पहने और पहनकर दोनों बार इसने 98% दिखाया। अब पता नहीं ये कौन सा एक्यूरेट है। और ऑब्वियसली यहाँ पर इस वॉच को अगर मैं टेबल के ऊपर रख रहा हूँ तो यहाँ पर तब भी ये रीडिंग्स है जो आपकी हार्ट रेट की वो ले रहा है। और अपने जो आयरन मैन पर हम इसको रखेंगे तो ऑब्वियसली ये हमारे आयरन मैन को भी जिंदा कर देगा। तो मैं इस पर टैप कर देता हूँ और
देख सकते हो हमारे आयरन मैन यहाँ पर जिंदा हो गए हैं। और इसी तरह से यहाँ पर SpO2 की भी रीडिंग हम चेक कर रहे थे टेबल पे, तो यहाँ पर ये मेजर कर रहा है और देख सकते हो यहाँ पर 98% फिर से यहाँ पर इसने शो कर दिया। हमारे आयरन मैन जी को, इनको भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर इनका भी SpO2 ये चेक कर रहा है इस टाइम पर, और आयरन मैन जी यहाँ पर जिंदा हो गए हैं। तो इनके ब्लड में जो ऑक्सीजन का लेवल है वो है 98%। और अगर मैं यहाँ पर नोटिफिकेशंस की बात करूँ तो कुछ इस तरह से आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। यहाँ पर कॉलर का नाम आता है, काटने का ऑप्शन है, साइलेंट करने का ऑप्शन है, तो मैं इसको काट देता हूँ। और अगर मैं यहाँ पर इसके मैसेज नोटिफिकेशंस की बात करूँ तो वो कुछ आपको इस तरह से देखने को मिलती है। यहाँ पर आप मैसेज पढ़ सकते हो, लेकिन यहाँ पर इमोजी का सपोर्ट नहीं है, और इवन ऑब्वियसली यहाँ पर कोई रिप्लाई का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। तो ये तो बात हुई वॉच के फीचर्स की। अब आते हैं इसके जो ऐप के फीचर्स की तरफ, क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट होती है। बहुत सारे फीचर आप ऐप से भी इसके एक्सेस कर सकते हो। तो सबसे पहले अगर आप ये जो बॉट हब है इसको आप ओपन करोगे तो आपके जो स्टेप काउंट्स, कैलोरी बर्न, डिस्टेंस कितना कवर किया, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर इसके जो मेजर कर सकते हो। किसी भी टैप करोगे तो और डिटेल में आप ये सारी इन्फॉर्मेशन देख पाओगे, वीकली, मंथली वाइज। उसके बाद यहाँ पर वॉच का कनेक्शन स्टेटस, बैटरी इंडिकेटर वगैरह यहाँ आप देख सकते हो, और भी नीचे डिटेल आप देख पाओगे, SpO2, आपके जो भी गोल्स वगैरह रहेंगे। उसके बाद अगर आपको अपने वॉच की सेटिंग्स वगैरह चेंज करनी है तो आपको अपने वॉच के नाम पर यहाँ पर टैप करना है और यहाँ पर आप उसको चेंज कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर वॉच फेसेस हैं, जैसे मैंने बताया था कुछ डिफॉल्ट वॉच फेस आपको आपके वॉच से भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन अगर आपको और वॉच फेस इंस्टॉल करना है तो यहाँ पर आपको दिए गए। तो मैं यहाँ पर सी मोर पर टैप करता हूँ, तो यहाँ पर कुछ डिवाइस के डिफॉल्ट वॉच फेसेस हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हो। लेकिन उसके अलावा अगर आपको और यहाँ पर वॉच फेसेस हैं उनको इंस्टॉल करना है तो आप यहाँ पर वो कर पाओगे, और देख सकते हो काफ़ी अच्छी खासी बड़ी लाइब्रेरी है। और उसके अलावा कोई कस्टम वॉच फेस आपको क्रिएट करना है अपनी किसी इमेज से तो भी आप कर पाओगे, तो यहाँ से आप वो चूज़ कर सकते हो। उसके अलावा नीचे यहाँ पर और कुछ ऑप्शन है, जैसे कि जर्नल में अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आप जो सेटिंग्स वगैरह चेंज कर सकते हो, जैसे कॉल रिमाइंडर, 24 आवर टाइम या फिर 12 आवर टाइम, ये यहाँ से सेट कर सकते हो। वेदर का जो भी सेंटीग्रेड, फ़ारेनहाइट, ये आप यहाँ पर चेक कर पाओगे। वेक जेस्चर का फीचर है, इनेबल डिसेबल कर सकते हो, जैसे कि वॉच आपके ऊपर की तरफ अगर आप करते हो तो यहाँ पर जो स्क्रीन है वो ऑन हो जाती है। वैसे थोड़ा सा टाइम लिया इसने वॉच की जो स्क्रीन ऑन होने में, लेकिन यहाँ पर वो काम कर रहा है। डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन है, वो यहाँ से आप इसको सेट कर सकते हो कोई भी टाइम। उसके अलावा यहाँ पर अलार्म का जो भी आप अलार्म वगैरह सेट करना चाहते हो यहाँ से आप कर पाओगे, इनेबल डिसेबल कर सकते हो। उसके अलावा अलर्ट्स हैं, तो सडनिटी रिमाइंडर है, तो अगर आप एक जगह पर बैठे हो तो आपको ये रिमाइंड करता रहेगा। और उसके बाद जो ऐप नोटिफिकेशन है, किस ऐप से आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो आप वो यहाँ से चूज़ कर सकते हो, या फिर किस ऐप से नोटिफिकेशन नहीं भी चाहिए तो आप यहाँ से डिसेबल कर पाओगे। तो सारी ऐप की जो भी आपने इंस्टॉल करी है अपने फ़ोन में वो आप यहाँ पर देख सकते हो लिस्ट। उसके बाद वुमेन हेल्थ केयर का यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। फाइंड वॉच का ऑप्शन है, तो अगर आपकी वॉच इधर उधर पड़ी है तो आप यहाँ से वो वाइब्रेट वगैरह करनी शुरू हो जाती है, तो आप उसको ढूंढ सकते हो, थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा। टेक पिक्चर का ऑप्शन है, डिस्कनेक्ट वॉच है, रीसेट वॉच, अबाउट वॉच और अनबाइंड वॉच। तो ये सारे फीचर्स आपको या फिर ऑप्शंस हैं आपको यहाँ पर इस ऐप में देखने को मिलते हैं। और ऐप मैं बोलूँगा कि वैसे काफ़ी क्लीन है, काफ़ी कलरफुल सी ऐप है। तो दोस्तों ओवरऑल ये तो है बोट वॉच जेनेट। और जैसा आपने देखा फीचर्स मैं बोलूँगा कि यहाँ पर ठीक है जो प्राइस पॉइंट के हिसाब से, लेकिन यहाँ पर जो इसका हार्ट रेट सेंसर, SpO2 का जो भी फीचर्स वगैरह है वो यहाँ पर बिल्कुल भी एक्यूरेट नहीं है। जैसा आप देख सकते हो अभी भी यहाँ पर ये ब्लिंक वगैरह कर रहा है, और ऑटोमेटिकली यहाँ पर ये आपका हार्ट रेट और SpO2 बिना पहने भी यहाँ पर डिटेक्ट कर लेता है। तो अगर आप एक ऐसी स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हो जिसमें आपको हार्ट रेट, SpO2 या एक्टिविटी वाले फीचर्स आपको एक्यूरेट चाहिए, तो मुझे नहीं लगता कि ये वॉच उतनी ज़्यादा आपके लिए अच्छी रहेगी। और 2000 रुपये से नीचे अगर आप कोई और वॉच पे जाएंगे तो मेरे को लगता है थोड़ा ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इस वॉच को तो यूज़ करके भाई मेरे को लगता है कि आयरन मैन भी हमारा जिंदा हो चुका है। तो अगर आपको कोई सर्कुलर डायल वाली अच्छी लुकिंग यहाँ पर स्मार्ट वॉच चाहिए, लाइट वेट चाहिए, तो आप ये वॉच ले सकते हो सिर्फ फंक्शंस वगैरह यूज़ करने के लिए, जैसे अलार्म हो गया, ये सब चीज़ें के लिए। लेकिन जैसे मैंने बताया एक्टिविटी वगैरह के लिए, SpO2 हार्ट रेट के लिए ये जो वॉच है मैं उसको रेकमेंड नहीं करूंगा। तो आपको कैसी लगी ये बोट वॉच जेनेट, मुझे कमेंट करके बताओ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, और मैं आपको मिलूंगा अगली बार।